देश सेवा, रेल सेवा, जन सेवा, इसी में एक कड़ी में मैं भी रेलवे से जुड़ा हुआ। एक मालगाड़ी ड्राइवर असिस्टेंट से भर्ती होकर आज मुख्य लोको इंस्पेक्टर के पद पर काम करते करते कुछ ऐसी घटनाएं याद आ जाती है कि दोबारा याद करने पर लगता है कि कुछ अच्छा किया। एक बंदा आकर के अचानक पैर पड़ता है, लगभग 10 साल पहले की बात है। उसको मैं पहचाना नहीं, देखा नहीं, उठाया उसको, क्या बात है भाई? मैं बोला सर आप लगभग 10-12 साल पहले एक मालगाड़ी से मैंने रिक्वेस्ट किया था कि मेरी माँ खत्म हो गई है, कोई साधन नहीं है, मुझे बनखेड़ी स्टेशन पर जाना है। मैं उसको उस मालगाड़ी से बनखेड़ी स्टेशन पर छोड़ा। ये घटना भूल चुका है। अचानक 10-15 साल बाद वही शख्स आकर के पैर पड़ता है, साहब आपकी बहुत बहुत मेहरबानी, जो उस दिन आपने मुझे वहाँ छोड़ दिए थे, मैं अपनी माँ के अंतिम संस्कार में शामिल हो उसको वहां नहीं पहुंचा होता तो उसको शायद उसकी माँ की अंतिम संस्कार में शामिल होने का मौका नहीं। इस प्रकार की जनसेवा होती है। बाकी तो रेल परिवार मेरा ही दूसरा परिवार है।
जिसमें ज़्यादा समय हम परिवार को देने की बजाय वहाँ देते हैं। अच्छा अच्छा बोले आप ट्रैक में थका गया है